नमस्कार आपण देख पार्थिबे दसपल्ला स्टेशन मो पछरे आसंतु देखिबा दसपल्ला स्टेशन केमती दिसछि। दसपल्ला स्टेशन रु आपण आसीबे जदी एटा ट्रैक जाउछि दसपल्ला रा आगु को ट्रैक माने बलांगीर साइड को आपण देखि परिबे ए ट्रैक जाई एठी सरुछि या परे एठी टनल स्टार्ट हबो किंतु टनल रो काम वर्तमान सुधा के आसीनी आपण देखि परिबे ट्रेन ट्रैक एई पर्यंत ही जाइछि तेणु ये प्राय केबे सरीबो कहि हबनी। एटा दसपल्ला स्टेशन रो बलांगीर साइड रो प्लेटफॉर्म एंड आपण देखि परथिबे ट्रैक जाई सेठी सरी जाइछि कारण आगरे पुनी टनल काम बाकी अछि। तापरे एटा होछि हमर खोलो महावीर मंदिर आ दूर रे तापरे एटा प्लेटफॉर्म 2 नंबर प्लेटफॉर्म एटा देखिए एटा ओवरब्रिज आरंभ होला ओवरब्रिज परे दूर देख पारे आम दसपल्ला स्टेशन बिल्डिंग टा आम जी बर्तमान प्लेटफॉर्म 2 साइड को सेठू जाइकरी देखिबा बिल्डिंग टा केमि दिसछि। प्लेटफॉर्म 2 रो सेटा तापरे प्लेटफॉर्म 1 आउ आम मेन स्टेशन बिल्डिंग बर्तमान आम देखुचे बलांगीर साइड को ओवरब्रिज गतर मु आसला बेले एठी गोटे राजधानी भुवनेश्वर राजधानी गोटे स्पेयर रेक थिला एथर कहीं से रेक नहीं तो चली जाइए तेणु ट्रैक पूरा कंप्लीट तो अपेक्षा कर स्टेशन केबे रेगुलर ट्रेन चलिबो। गत थर आउ विषय बेसी किसी डिफरेंस नहीं सेम स्टेशन प्राय 100% कंप्लीट बढ़िया लगुच किसी करने को बेसी भी नहीं किंतु ट्रेन किसी नहीं एथर सन्तु जीवा प्लेटफॉर्म 1 साइड को वर्तमान
बलांगीर साइड एटा प्लाटफॉर्म 1 रो अपन जदि मो पछाड़े देखिबे एटा प्लाटफॉर्म 2 एटा हमर नुआगाँ नयागढ़ और भुवनेश्वर साइड। यहाँ हूँ दसपल्ला स्टेशन पछरे देखी पारे बहुत बढ़िया बिल्डिंग अच्छी आगे पार्क भी अच्छी किंतु सब प्राय स्टेशन कह गले पूरा रेडी किंतु केबे ट्रेन चलो ये कहीं कही पार ना आज है डिसेम्बर 23 आज 23 मसीहार लास्ट वीक्रे आम आसलुँ आशा करचु नेक्स्ट जनवरी चली पारे कि कौन ग्यारंटी नहीं कारण एमती आगु भी मुझे बहुत थर शुणी आस नेक्स्ट मसरे चलो या पूर्वर देखिए आप भावुली बोधे दशहरा को चलो एवं डिसेम्बर भी होगला आशा करचु जनवरी रे ट्रेन चली पारे